आपके भी कान में सीटी सी बजती है या सुनपन सा रहता है, साई साई की आवाज़ आपके कान में से आती है, तो उससे क्या होता है, जब आपको लंबे समय तक बुखार आता है तो उसके बाद आपके कान जो है वो सुन होना स्टार्ट हो जाते हैं, उनमें सीटी की आवाज़ आती है। तो आपको उसके लिए क्या करना है, आप 5 दिव्य औषधि ले सकते हैं जो आपकी ये प्रॉब्लम को दूर कर देगा। तो आपने क्या लेना है, थोड़ा सा जीरा आपने इसके अंदर डाल लेना है, और कुछ ये दिव्य औषधि है तेज पत्ता, तेज पत्ता आपने ले लेना है, और आपको ले लेना है कुछ आंवले के बीज, आंवला ले लेना सूखा हुआ। आपको लेनी है जावित्री, और थोड़ी सी लेनी है आपको दालचीनी। आप साबुत भी ले सकते हैं या फिर इसका पाउडर भी बना सकते हैं, पाउडर बनाकर भी ले सकते हैं, या आप साबुत दालचीनी का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को सबको कूट कर हमने एक पाउडर तैयार कर लेना है। पाउडर तैयार करने के बाद क्या होगा, आपने इसको सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ लेना है, कम से कम 1/4 चम्मच यानी कि चौथाई चम्मच आपने लेना है। आप देखेंगे कि आपके कान में से जो साई साई की आवाज़ आ रही थी, सीटी सी आपके कान में बज रही थी, या बुखार के कारण अगर आपको कान में कोई दिक्कत आ रही है, वीकनेस अगर आपको फील हो रही है, तो ये पाउडर आप ले सकते हैं बनाकर। जावित्री जो है वो क्या करती है, जो आपके नसों में ब्लॉकेज है उसको खोलती है, दालचीनी का भी यही काम है। तो आप ये 5 औषधियाँ, दिव्य औषधियाँ यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं।